इधर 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 भी रहता दीपा जी दर्द? हाँ जी। इधर हाँ जी। और इधर रहता? हाँ जी। पूरे हाथ में रेडिएट होता? हाँ जी। ठीक है ना। पूरी स्पाइन में, थोरेसिक में, इधर भी पूरी स्पाइन में भी रहता होगा हाँ आपको, जी। है ना। टाइटनेस पूरी, देखो कितना पत्थर की तरह बना हुआ आपका, हाँ सच में जी। मैंने भी देखा ये तो। और इधर दोनों तरफ, जी। इधर भी दोनों तरफ तो जरूर रहता होगा, हिप हाँ पे जी। रहता ना। हाँ जी। कई बार लेग में भी जाता? हाँ, लेग में कभी कभार जाता है, वैसे नहीं जाता। पर ज़्यादा ये कमर में ही रहता है। पर आपकी स्पाइन है ना बड़ी टाइट है, आपके आर्थराइटिस की पूरी संभावना है, ठीक है ना दीपा जी।